उसमें PC2 लिखा होगा, जो DDR2 होगी जिसमें DDR1 होगी इसमें PC1 लिखा होगा। अब फिर क्या करना है, रैम, हार्ड डिस्क, सबसे पहले बैटरी निकाली, फिर हार्ड डिस्क, फिर वाईफाई, फिर रैम, फिर इसके बाद DVD राइटर, यहाँ से इसको इसका के इस तरीके से निकल, और सारे पेज पूरे इसके बाहर निकाल दिए। अभी खुला नहीं है, अभी क्या करना है, इसको यहाँ से ओपन कर लिया। फिर क्या करना है, कीबोर्ड निकालना है, इसके ये लॉक लगे हैं, इन लॉक को स्लाइड करने पड़ेगा आपको। ये दो लॉक सेट तक लॉक ये हुआ। फिर ये पट्टा लगा कीबोर्ड, ये इसमें कनेक्टेड होता है इसी बोर्ड में, तो इसको यहाँ से रिमूव कर दिया, ये निकल गया। इसके बाद देखो ये ऑन ऑफ की दिख रहा है, ऑन ऑफ वाली बटन, ऑन ऑफ Likey